per transaction. From 51st to 100 transaction, it will be 50 paise per transaction. And from next, for next 100 transactions, it will be 25 paise per transaction. Maximum cashback permitted under the scheme is 100 rupees per month. Next. This is the broad breakup of acquirer-wise mega cities, million cities, major cities and towns. Total number of 223 out of that. We have got a fair distribution. We have taken up 7 mega cities, that is more than 40 lakh of population. 39 million plus cities, that is 10 lakhs to 40 lakh population. Major cities which are 1 lakh to 10 lakh, 108, and less than 1 lakh population, it is 69 towns we have taken. In line with the performance of different states in PM Swanidhi scheme, maximum number of beneficiaries which will be onboarded during this pilot will be in Uttar Pradesh, followed by Telangana and Madhya Pradesh. Total 8.7 lakh beneficiaries we target to onboard by 31st of October. Next. This is the banner which we have created as part of IEC, which will be communicating to the acquirers as well as our state governments and other local bodies with a request to popularize this scheme as much as possible. Next. This kind of work which we expect from state and urban local bodies, that is to advise the urban local bodies to take up IEC campaign in a big way, to create awareness about the campaign and that digital payment aggregator allotted to the city. Because this entire model is based on that we have given some select cities to a particular acquirer and different kind of cities to a particular acquirer. Translate these banners into regional languages, coordinate with the acquirers for smooth implementation of the pilot. In case the cities and acquirers agree on following a kind mode, we should ensure that COVID-19 guidelines are followed. And to the extent, we should not organize batches of more than 25 beneficiaries. As usual, we expect every urban local body to appoint a nodal officer to coordinate with this campaign. And we have to ensure that street vendors participate with their mobile phone and debit card, either at their place of vending or in the camp mode if we're going for a camp mode. Next. From the acquirers, we expect these points where they have to plan the pilot in consultation with the two ministries and get in touch with the states and urban local bodies, create UPI IDs and provide a durable QR code to the beneficiaries, train them, and demonstrate through penny drop transactions from and into the street vendor's bank account. This is very much essential because this will be treated as an evidence of digital onboarding. And we also expect them to follow up this with the street vendors for 45 days to bring the behavioral change among the beneficiaries. And of course, share the learnings and onboarding details, including geolocations. For this, Menti has already partnered with BISAG, which will provide us a live dashboard about the digital transactions being conducted at the moment. That's all, sir. Thank you. Now, can I request additional Secretary Menti to give his opening remarks? Thank you, and very good evening to everyone, Secretary Menti, Secretary Mahua, J.S. Mahua, all my colleagues in Menti and Mahua. All my colleagues and officers in different departments in Government of India, all the states. I think it's a very special moment for both Meti and Mahua that this scheme is being launched, which focuses on digital onboarding of the street vendors. As has been explained in the presentation, the scheme aims at fulfilling the goal of Atmanirbharta for the street vendors, especially during the time of pandemic, when they have been so adversely affected. This scheme has had a very good impact in terms of sustaining the livelihood of the street vendors and also encouraging them to take up entrepreneurship. The Metis intervention will focus on ensuring that all the street vendors can be onboarded digitally through the UPI mechanism. This has been a very successful platform in terms of promoting digital payments across the entire country. And so far, we have seen tremendous growth in the last few years in the digital payments through this platform. Currently, the volume of digital payments itself is roughly about 5.5 billion every month. That is about 550 crore. That shows the tremendous growth and also the potential that the digital payments platform
holds for transforming the entire payment scenario in the country. Over the last 7 years of the Digital India program's implementation, we have seen such information coming in several other platforms as well. We have done huge scaling up of the digital infra across the entire country and huge offtake in terms of the various schemes that Meti has. The platforms like Aadhaar, UPI, they have brought a massive transformation in the way that people perceive the delivery of government services and in the way that people obtain services from various government departments. This scheme itself has a very noble objective to onboard more than 8 lakh street vendors in over 220 cities across the country, as was mentioned in the presentation. And I'm sure that with the involvement of the team from Meti and the MoHUA, and also the state government departments at the field level and the local bodies, the objectives of the scheme will be achieved, and we would be able to help the state vendors in not only knowing about the scheme, but also accepting the digital payments through the UPI mechanism. They will also be able to receive the cashback that the scheme offers, which will be another benefit to them. I'm sure that the impact on the entire ecosystem which supports these street vendors will be very significant in the next few months when this scheme is rolled out. I would really hope that this scheme brings the transformation that it is aiming for in the support systems for the street vendors, and that noble objective, if achieved, will definitely lead to further offtake of the digital modes of transaction in the street vendors and the other categories of business persons. So let me convey my appreciation to the teams involved for this tremendous effort, and I wish all the success for this scheme in the coming months. Thank you so much. May I request Secretary Meti now to give his opening remarks, sir? My dear friend and colleague, Shri Durga Shankar Mishra ji, yahan par maujood hamare additional secretary Dr. Rajendra Kumar, joint secretary MoHUA संजय कुमार जी, और साथ में सभी गणमान्य ऑफिसर्स विभिन्न डिपार्टमेंट्स से जो मौजूद हैं, मेटी से और महुआ से, और स्टेट गवर्नमेंट के ऑफिसर्स और सिटीज की तरफ से, शहरों से जो म्युनिसिपल ऑफिसर्स आज पार्टिसिपेट कर रहे हैं, कुछ शहरों से जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं, सभी को मेरा नमस्कार। और आज बहुत खुशी का दिन है कि डिजिधन मिशन में जो डिजिटल पेमेंट्स का काम शुरू हुआ और जो बहुत तेजी से आगे बढ़ा, वो स्वनिधि स्कीम के साथ में मिलजुल कर एक और अपने लिए नए लक्ष्य बना रहा है, और इकट्ठे चल के ये दो बेहतरीन प्रोग्राम्स, स्वनिधि प्रोग्राम जो कि स्ट्रीट वेंडर्स की मदद के लिए पेंडेमिक के बीचों बीच शुरू किया गया, और जिसमें कि करीबन 27 लाख वेंडर्स को एनरोल कर लिया गया बड़े ही कम समय में, और सभी को लोन प्रदान हुआ, और उनको डिजिटल पेमेंट्स एक्सेप्ट करने की भी सुविधा दी गई, और उनको सिखाया गया कि किस तरह से इसको आगे लेकर जाना है। इस बेहतरीन स्कीम में स्ट्रीट वेंडर्स को काफी फायदा भी मिला है, और इसके आगे चलकर
डिजिटल पेमेंट्स को कैसे ताकि कैश का लेन देन कम हो और लोग आसानी से बिना किसी नोट के या कॉइन्स को हाथ लगाए अपनी ट्रांजेक्शन्स कंप्लीट भी कर पाए, उससे स्ट्रीट वेंडर्स के पास पूरा रिकॉर्ड रहे और वापस लोन को वापस करने की भी सहूलियत रहे और इंसेंटिव भी प्राप्त हो, ये सब चीजें डिजिटल पेमेंट्स स्वीकार करने से हासिल हो सकती हैं। और आज बहुत ही खुशी का दिन है कि मेटी से डिजिधन मिशन के लोग, एनपीसीआई के लोग और साथ में जो पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स हैं जिन्होंने कि बड़ा ही जबरदस्त परफॉर्मेंस दिखाया पिछले चार साल में, यूपीआई की पेमेंट्स को इतनी तेजी से बढ़ाया कि जो नंबर ऑफ ट्रांजैक्शंस 2000 करोड़ ट्रांजैक्शंस थे 2017-18 में, उससे पहले उससे आधे भी नहीं थे, वो करीबन पिछले वर्ष में 5500 करोड़ ट्रांजैक्शंस हुए। और अब तो हाल में देखने को नजर आ रहा है कि जुलाई में और अगस्त के महीने में हर महीने में 300 करोड़ से ज्यादा ट्रांजैक्शंस यूपीआई पर ही एलोन, यूपीआई पर इतने ट्रांजैक्शंस हुए। ये बिल्कुल आसान, सुविधाजनक, चार्ज फ्री ट्रांजैक्शंस हैं जिसमें कोई उसका पेमेंट सर्विस को देने का कोई चार्ज नहीं किया जाता। एक अकाउंट से दूसरे अकाउंट में पैसा ट्रांसफर होता है और वो एक सुरक्षित तरीके से, पूरा का पूरा कन्वीनियंट तरीके से ये हासिल हो जाता है। तो इस सुविधा को हमारे स्ट्रीट वेंडर्स के पास फिर से एक नई तेजी से लाने के लिए पेमेंट सर्विस प्रोवाइडर्स का हमारे साथ जुड़ना और उससे भी ज्यादा म्यूनिसिपल अथॉरिटीज का हमारे साथ जुड़ना और महुआ की देखरेख में, महुआ की ब्लेसिंग्स के साथ, महुआ की इनकरेजमेंट के साथ सभी को आगे बढ़ने का जो मौका मिल रहा है, ये मेरे हिसाब से बहुत ही बेहतरीन मौका है। और इसको मिलजुल कर अगर हम अगले 2-2.5 महीने में इसको तेजी से आगे बढ़ाते हैं तो इसके बाद हम मिलजुल कर बाकी के जितने शहर हैं और जहां पर की स्वनिधि का प्रोग्राम चलाया जा रहा है उनमें भी ऐसा एक स्कीम आगे ले जाने का प्रयास करेंगे। एक बार फिर मेरी ओर से ना केवल आप सबको बधाई बल्कि उसके साथ साथ मेरी तरफ से धन्यवाद भी। और जिन जिन लोगों ने इसको सक्सेसफुल करने के लिए योगदान दिया उन सभी को मेरी ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you. Now I request our secretary Mahua sir to give his remarks. Thanks a lot, Ajay. My colleague and secretary Mighty. आज यहाँ पे Mighty से, NIC से, तमाम सारे digital payment aggregators, हमारी ministry से, आप जो हमारे digital payment aggregators हैं, राज्य सरकारों के तमाम सारे वरिष्ठ अधिकारी जो भाग ले रहे हैं, आप सारे लोगों को आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है जिसको हरियाली तीज कहते हैं। जहां का मैं रहने वाला हूँ बनारस के पास में, आज बड़े धूमधाम से त्योहार मनाया जाता है और आज वहां पे लेडीज अपने पति के लिए व्रत करती हैं, परिवार के व्रत करती हैं और बहुत पूजा वगैरह करती हैं और मैं समझता हूँ स्ट्रीट वेंडर से काफी सारा सामान भी खरीदती हैं। तो आज ये दिन मैं समझता हूँ कि बहुत सारी पूजा के सामान जो खरीदते हैं उसके लिए आज ये डिजिटल पेमेंट के लिए जो Mighty के सहयोग से शुरुआत किया जा रहा बहुत शुभ दिन किया जा रहा। और मैं आप लोगों को सबसे पहले तो Mighty को, सचिव अजय साहब को मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने सहमति जाहिर की डिजिधन का, जो इतना बड़ा उन्होंने बताया कि 300 करोड़ पर मंथ यानी 1 करोड़ ट्रांजेक्शन पर डे यूपीआई से हो रहा है। ये बहुत बड़ी उपलब्धि है देश के लिए। और जबकि हमारे अब तक जो स्ट्रीट वेंडर्स का टोटल ट्रांजेक्शन करीब 6 करोड़ ट्रांजेक्शन
अभी तक रिकॉर्ड किया गया है, तो ये बहुत छोटा है। अब इसको 6 करोड़ से बढ़ा करके इसे बहुत बड़े तक ले जाना है, तो मैं समझता हूँ कि उसके लिए एक बहुत बड़ा कदम है। अजय आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मैं खास तौर से नाम लेना चाहूंगा सिमी चौधरी जी का, जो कि आज यहाँ पे भाग नहीं ले रही हैं। उन्होंने बहुत रुचि से के साथ आपके आपने उन्हें इस काम को सौंपा था। वो हमारे संयुक्त सचिव संजय के साथ बहुत मेहनत किया और जिससे आज हम लोग ये लॉन्च कर पा रहे हैं। एक और नाम लेना चाहूंगा अर्चना दुरेजा जी का, जो कि साइंटिस्ट है NIC में। उन्होंने भी बहुत रुचि ली, वो भी मेरे सामने उन्होंने बड़ी रुचि ली। दोनों ने बहुत काम किया, खासतौर से नाम लेना चाहूंगा। मैं विशेष तौर से इन जो हमारी 5 जो है डिजिटल पेमेंट एग्रीगेटर्स हैं, फोन पे, एसवेयर, पेटीएम, भारत पे और MSWIFT, ये 5 के 5 लोगों ने जो हमारे 7 जो हमारे 7 जो है मेगा सिटीज हैं, 7 को ले लिया आपने, 39 टोटल जो हमारे मिलियन प्लस के 53 यानी 46 और 48 और होते हैं, 48 में 39 को ले लिया और 108 आपने मिलियन अपने 1 लाख से लेकर के 10 लाख के सिटीज को लिया। तो ये काफी बड़ी संख्या, जो कि मैं देख रहा था कि अभी तक लगभग 24.6 लाख लोगों को बेनिफिट दिया जा चुका PM स्वनिधि का। इसमें से करीब 11 लाख से ज्यादा लोग इन शहरों में, 223 शहरों में है, यानी लगभग 45 से 50% लोग इन शहरों में। एक बहुत बड़ा आपका शुरुआत होगा और मैं इसके लिए आप लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहूंगा और आशा करता हूं, क्योंकि ऐसा नहीं कि इसमें, जैसा कि हमारे ज्वाइंट सेक्रेटरी ने बताया कि मैं भी डिजिटल कैंपेन करने के माध्यम से, मैंने और हमारे DFS के सेक्रेटरी देवाशीष पंडा साहब हैं, वहां के एडिशनल सेक्रेटरी और हमारे ज्वाइंट सेक्रेटरी सबने मिलकर के लगातार वी हैव बीन आफ्टर द बैंक्स, और कई सारे हमारे पेमेंट एग्रीगेटर्स ने भी इसमें हमारी बड़ी मदद की। उन सबने मिलकर के आज लगभग 24 लाख में 20 लाख के आसपास लोग हमने उनको डिजिटली उनको ट्रेनिंग भी दे दी, लेकिन करीब 8 लाख लोग उसमें एक्टिव हैं। अब सवाल ये उठता है कि हमें क्यों 8 लाख जो एक्टिव है, बाकी सारे के सारे जो 12-16 लाख है वो क्यों नहीं एक्टिव है। ये काम करना है जो हमें आने वाले समय में, कि हर कोई, जितने भी हमारे जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं जो कि इतना बड़ा ट्रांजेक्शन करते हैं, वो सारे के सारे ट्रांजेक्शन डिजिटल माध्यम से हो। और जैसा अजय ने कहा कि आज जब कोविड का वक्त है, किसी को कैश को यूज करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, सिक्का का यूज करने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, सीधा सीधा डिजिटल ट्रांजेक्शन के माध्यम से, चाहे स्ट्रीट वेंडर फूड हो, स्ट्रीट वेंडर का फल का, सब्जी का, तमाम सारे खाने पीने के सामान का या अन्य जो सामग्री है, सारा का सारा आपको डिजिटल माध्यम से होना चाहिए। ये बहुत बड़ा हमारी उपलब्धि होगी। अच्छी चीज ये भी होगी कि जब हमारा जो है स्ट्रीट वेंडर जब इसको यूज करेगा, तो स्ट्रीट वेंडर के साथ ही साथ वो तमाम सारे लोग जो स्ट्रीट वेंडर के सामान लेने जाते हैं, वो भी इसको यूज करने के लिए बाध्य हो, यानी एक तरीके से ये मल्टीप्लायर इफेक्ट के तौर पे भी काम करेगा कि हमारे न केवल 24 लाख स्ट्रीट वेंडर्स बल्कि उनके माध्यम से करोड़ों की संख्या में वे लोग जो आज नहीं जुड़े हुए, वो भी जुड़ जाएंगे। क्योंकि मुझे मालूम है, मैं लखनऊ का रहने, लखनऊ के जो पर्टिकुलर चार्ज की दुकान है, पर्टिकुलर जो है वहां पे कुर्सी की दुकान है, जो हमारे लखनऊ से जुड़े होंगे, मेरा रिक्वेस्ट है कि कृपया आप लोग अपने बंद कर लीजिए, कृपया अपने म्यूट कर लीजिए, जो भी बोल रहे हैं कृपया म्यूट कर लीजिए। तो बहुत सारे ऐसी ऐसे लोग जो आज UPI से नहीं जुड़े हुए, वो भी जुड़ जाएंगे। तो ये इज लाइक ए मल्टीप्लायर इफेक्ट होगा इसका, जो आज आप कैंपेन करने जा रहे हैं। और इससे आपने तो, मैं सबसे पहले तो धन्यवाद दूंगा इन डिजिटल पेमेंट एग्रीगेटर्स को, दोबारा नाम लेता हूँ, फोन पे, एसवेयर, पेटीएम, भारत पे एंड MSWIFT को, कि आपने बहुत बड़ा ये कदम लिया है और अपने तरफ से वॉलंटरली आपने कदम लिया। मैं आप लोगों का जो अच्छा काम होगा, मैं MIT सेक्रेटरी साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वील वर्क आउट ऑन ए रिकॉग्नाइजिंग द गुड वर्क डन बाय देम। एक हम इसका एक वील वर्क आउट ए फ्रेमवर्क, जिससे कि जो बढ़िया काम फील्ड में करेंगे और जितने अधिक से अधिक लोगों को लाएंगे, उन लोगों को हम लोग ऐसे एक बड़ा फंक्शन करके, जिसमें हम रिक्वेस्ट करेंगे माननीय जो हमारे MIT के मिनिस्टर साहब हैं, हमारे मिनिस्टर साहब हैं, इन लोगों से, कि उनके माध्यम से इनको रिकॉग्नाइज किया जाए कि आपने स्ट्रीट वेंडर्स को इस डिजिटल पेमेंट के साथ जोड़ते हुए और तमाम सारे बहुत बड़ी संख्या में लोगों को इस पेमेंट एग्रीगेटर, क्योंकि ये एक बड़ा मेजर फोकस है सरकार का कि हम लोग जो कैश ट्रांजेक्शन्स करते हैं, कैश से हट करके डिजिटल ट्रांजेक्शन करें, जिससे फायदा होता है कि अकाउंटेबिलिटी भी होती है, इससे पूरा ट्रांजेक्शन ट्रेल भी रहता है
और इन लोगों को जो हमारे स्ट्रीट वेंडर जो है जो साधारण उनको अपना हिसाब किताब नहीं रखते उनके पास पूरा पूरा हिसाब किताब भी हो जाता है। आप एक जो सामान्य हमारी अर्थव्यवस्था है उस अर्थव्यवस्था के साथ भी आप जुड़ जाते हैं। आप देखिए कि जो बताया गया कि करीब 75,000 लोगों ने ऑलरेडी पेमेंट रिपे कर दिया और पेमेंट रिपे करके वो अगला लोन के लिए भी अप्लाई कर चुके हैं। ऑलरेडी तमाम सारे लोगों को सेकंड ट्रांस लोन 20,000 रुपए का मिल गया। यानी इनको एक अर्थव्यवस्था के साथ जुड़ करके आगे बढ़ने का, उन परिवारों को आगे बढ़ने का बहुत बड़ा मौका मिलता है। हम लोग एक स्वनिधि से समृद्धि की योजना भी चलाते हैं जिसमें ऑलरेडी करीब आप समझ लीजिए 6 लाख से ज्यादा हमने इनको लाभ जो है अन्य योजनाओं का लाभ हम दे चुके हैं जो हमारे जो स्ट्रीट वेंडर्स है, ताकि उनको हर तरीके से कोशिश करें कि वो अर्थव्यवस्था के साथ पूरी तरह जुड़ जाए और उनके सब उनके परिवार की आर्थिक स्थिति अच्छी हो, उनका रहन सहन अच्छा हो, उनका क्वालिटी ऑफ लाइफ इंप्रूव करे। तो इसमें ये कार्य करने के लिए जो हमारे जो 5 डिजिटल पेमेंट एग्रीगेटर्स हैं इनका बहुत बहुत शुक्रिया है और वी विल डेफिनेटली रिकॉग्नाइज यू इन ए बिग फंक्शन जो हम आने वाले समय में हमारे साथी अजय के साथ हम लोग बैठकर इसको वर्कआउट करेंगे। वी विल रिकॉग्नाइज यू योर वर्क फॉर दिस। मैं राज्य सरकारों से, हमारे जो राज्य सरकार के वरिष्ठ अधिकारी यहाँ पे जुड़े हुए हैं और जो तमाम सारे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन से, म्यूनिसिपैलिटी से, टाउन एरिया से जो लोग यहाँ पे डिजिटल माध्यम से जुड़े हुए, आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए जब भी हमारा पीएम स्वनिधि स्कीम हैज डन एक्सलेंटली वेल, ऐसी स्कीम जो कि 10-11 महीने के भीतर भीतर 24 लाख लोगों से ज्यादा लोगों को लाभान्वित कर दे, बहुत बड़ी आपकी उपलब्धि, आपने बड़ा अच्छा काम किया। लेकिन जिस समय यह स्कीम सोची गई थी उस समय ही हमें माननीय प्रधानमंत्री जी का यह निर्देश मिला था कि आप इन लोगों को डिजिटल पेमेंट के माध्यम से जोड़ दीजिए और इसको लेकर के हमने बार बार कैंपेन किया और जब कभी रिव्यू होता है तो हर बार ये प्रश्न उठता है कि आपने अभी तक भी सारे के सारे लोग एक्टिव नहीं हुए। आपने जोड़ तो दिया, हरेक को हमने QR कोड भी दे दिया, हरेक को हमने ट्रेनिंग भी कर दी, लेकिन वो एक्टिव नहीं, यानी उनकी आदत में शुमार नहीं हुआ, वो उसको एक साइड एक्टिविटी के तौर पर यूज करते हैं, मेन एक्टिविटी उनका कैश के ट्रांजेक्शन होता है। ये लाभ लोगों तक पहुंच सके इसके लिए हमारी अर्बन लोकल बॉडीज ने जिस मेहनत के साथ काम किया इनको लाभ देने के लिए, चाहे उनको एलओआर करने के लिए, चाहे उनको जो एप्लीकेशंस लेने के लिए, उनका हर स्तर पे बहुत सारा काम किया। एक बार दोबारा आपको जुड़ना पड़ेगा, एक तरफ तो वॉलंटियरली इतनी 5 हमारी एजेंसीज काम कर रही है, अब आपको जुड़ना पड़ेगा, हम उनके सबसे नजदीक हैं, तो ये देखना पड़ेगा कि कैसे हम अधिक से अधिक लोगों को चाहे कैंप के माध्यम से, चाहे इंडिविजुअली उनको परसुएट करके, चाहे अन्य किसी माध्यम से, जो हमारे कैंपेन अलग अलग हम कैंपेन भी चलाएंगे इसके लिए, IC के मटेरियल हम तैयार कर रहे हैं, हर भाषा में हम तैयार कर रहे हैं कि जिससे लोगों तक पहुंचे। तो आपको ये इंश्योर करना पड़ेगा कि हमारा हर कोई, एक भी हमारा जो स्ट्रीट वेंडर है वो नहीं बचना चाहिए जो कि डिजिटल UPI के माध्यम से अपना ट्रांजेक्शन जो है वो सारा ट्रांजेक्शन करे। एक तरफ तो आम के आम, गुड़तली गुड़तलियों के दाम, आपको तो फायदा होगा ही होगा, साथ में आपको कैशबैक भी मिलेगा। और जो कैशबैक होगा, हमें जो पहले हमने रखा था कि पहले 50 में ₹50 देंगे, अगले 100 के ऊपर जो है, यानी अगले 50 में हम 25 रुपया देंगे और फिर अगले 100 पे 25 रुपया देंगे। जब हमने माइटी के साथ इसकी चर्चा की, जब ये सीमा जी और उनके तमाम सारे टीम ने मुझे एक्सप्लेन किया, उनको उनकी बात समझते हुए तुरंत हमने कह दिया कि नहीं, अभी इसको हम लोग एक भी ट्रांजेक्शन करेगा उसे 1 रुपया मिल जाएगा। यानी पहले ट्रांजेक्शन पे हर ट्रांजेक्शन में 1-1 रुपया मिलेगा, अगले 50 ट्रांजेक्शन पे हर ट्रांजेक्शन में 50-50 रुपया मिलेगा और अगले ट्रांजेक्शन पे फिर हम उसको 25-25 पैसा देंगे। यानी एवरी ट्रांजेक्शन इज गोइंग टू बी काउंटेड, इट इज नॉट गोइंग टू बी, लोग कहते हैं कि भाई ठीक है 20 ट्रांजेक्शन किया आपको कुछ भी नहीं मिला, बिल्कुल आपको मिलेगा। और आपके और इसमें मिलने के लिए कोई हिसाब किताब नहीं चाहिए किसी का कोई। मैं यहाँ पे धन्यवाद देना चाहूंगा NPCI का, इन्होंने इतना बढ़िया, NPCI भी हमारे MIT सेक्रेटरी साहब के उसमें संयोजन में काम करता है, तो NPCI ने इतना बढ़िया व्यवस्था कर दी है कि किसी से पूछने की जरूरत नहीं है, हर महीना हमारे पास सीधा सीधा हिसाब आ जाता है किसने कितना ट्रांजेक्शन किया और ट्रांजेक्शन के हिसाब से आपके अकाउंट में सीधा उतना पैसा सीधे सीधे क्रेडिट हो जाता है। आपको मैं बताना चाहूंगा कि 1 करोड़ रुपए से ज्यादा पैसा हमारा ऑलरेडी स्ट्रीट वेंडर्स के अकाउंट में हम लोग डाल चुके हैं एज ए कैशबैक और ये बिल्कुल ऑटोमेटिक है। इसमें मेरा भी कहीं कंट्रोल नहीं, हमारे ज्वाइंट सेक्रेटरी या हमारे डायरेक्टर कोई कंट्रोल नहीं, सीधा सीधा ऑटोमेटिक। माय रिक्वेस्ट इज काइंडली म्यूट प्लीज, ये सीधा सीधा आपके अकाउंट में, हमारे स्ट्रीट वेंडर्स के अकाउंट में सीधा चला जाता है, आप सबको मालूम है। द कंप्लीट सिस्टम इज ऑटोमेटेड, चाहे वो इंटरेस्ट सबवेंशन हो चाहे ये कैशबैक हो। तो ये इतना बढ़िया जो सिस्टम बना हुआ, इस सिस्टम का फायदा लेते हुए हमारे स्ट्रीट वेंडर्स आगे बढ़े और जो हमारे जो फोन जो हमारे ये पेमेंट एग्रीगेटर्स है उनके काम को और इजाफा मिले। देश में जो इतना बड़ा मुहिम चला हुआ उस मुहिम में आप स्ट्रीट वेंडर्स को जोड़ करके और आगे बढ़ाएं।
मैं आपको एक बार दोबारा जो हरियाली तीज है उसकी शुभकामनाएं भी देता हूं, और मैं यही अपेक्षा करूंगा कि जब हम लोग 2-3 महीने के बाद, ये तो हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, इसे हमें पूरे फिनिश लाइन तक लेके जाना है, तो शुरुआत में हमने जो इस तरह किया है, जब हम दोबारा आपको रिकॉग्नाइज करने के लिए आए, तो एक पूरा हमारा कमिटमेंट हो कि कैसे हम लोग 100% सारे के सारे हर स्ट्रीट वेंडर को पूरी तरह से डिजिटल पेमेंट माध्यम से जोड़ देंगे। एक बार दोबारा अजय आपको और आपकी पूरी टीम को बहुत बहुत मैं धन्यवाद देना चाहूंगा, एंड मे बी वुड लाइक टू हियर द पेमेंट एग्रीगेटर्स एंड ऑल्सो स्टेट गवर्नमेंट। थैंक यू। Promotional video has been prepared by my team in consultation with Mahua. I request that can be screened now. में भारतीय अर्थव्यवस्था को कैशलेस बनाने के संकल्प के साथ मैती यानी इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के द्वारा डिजिधन मिशन का आगाज हुआ। वित्तीय वर्ष 2019-20 में 4,572 करोड़ और 2020-21 में 5,554 करोड़ के रिकॉर्ड डिजिटल वित्तीय लेनदेन हुए हैं। 2020-21 में 2,233 करोड़ का डिजिटल वित्तीय लेन देन सिर्फ UPI भुगतानों से हुआ है। छोटा बड़ा हर व्यापारी देश में हर जगह हर किसी ने डिजिटल भुगतान को अपनाया। भारतीय व्यापार तेजी से बढ़ रहा था, यहाँ तक कि रेहड़ी पटरी पर बेचने वाले भी। और फिर कोविड ने दुनिया को प्रभावित किया, व्यवसाय कम होने लगे। सबसे ज्यादा नुकसान रेहड़ी पटरी वालों को हुआ, जो काफी हद तक नकद भुगतान पर निर्भर थे। आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय द्वारा कोविड लॉकडाउन से प्रतिकूल रूप से प्रभावित रेहड़ी पटरी वालों को अपने व्यवसाय को पुनर्जीवित करने के लिए 10,000 रुपए तक का किफायती कार्यशील पूंजी ऋण प्रदान करने के लिए PM स्वनिधि योजना की शुरुआत की गई। इस योजना के कुछ बेहतरीन फायदे रेहड़ी पटरी वालों और ठेले गाड़ी वालों को मिल रहे हैं, जैसे व्यवसाय के लिए 10, 20 और 50 हजार तक का लोन, डिजिटल वित्तीय लेन देन करने पर कैशबैक इंसेंटिव, समय पर लोन चुकाने की स्थिति में ब्याज सब्सिडी, भीम UPI एप्स के इस्तेमाल से क्रेडिट हिस्ट्री तैयार होगी, भीम UPI का उपयोग करके डिजिटल भुगतान स्वीकार करने में सक्षम, 10,000 रुपए की पहली किश्त के ऋण की अदायगी पर दूसरे और तीसरे किश्तों में 20,000 और 50,000 रुपए के ऋण लेने के लिए पात्र होंगे। भीम UPI के इस्तेमाल से रेहड़ी पटरी वाले संपर्क रहित एवं सुरक्षित तरीके से भुगतान ले रहे हैं और ये भुगतान सीधा उनके बैंक अकाउंट में होता है। यह पायलट कार्यक्रम उन रेहड़ी पटरी व्यवसायियों के लिए शुरू किया जा रहा है जिन्हें PM स्वनिधि लोन आवंटित की जा चुकी है। इसी पहल में तेजी लाने के लिए और डिजिटल वित्तीय लेन देन को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रॉनिकी और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय व आवासन और शहरी कार्य मंत्रालय की तरफ से एक पहल की जा रही है, जिसके अंतर्गत उन सभी रेहड़ी पटरी वाले जिनका लोन पास हो चुका है उनको डिजिटल वित्तीय लेन देन सिखाया जाएगा। हमारे सभी पार्टनर एग्रीगेटर्स इस कार्यक्रम को सफल बनाने में अपना योगदान दे रहे हैं और इन सभी ने देश के अलग अलग शहरों और जिलों में हजारों रेहड़ी पटरी वालों को ऑन बोर्ड किया है। आइए जानते हैं एग्रीगेटर से कैसे इस पहल को आगे लेके जा रहे हैं। PM स्वनिधि से जुड़ना फोन पे के लिए काफी गर्व की बात है। स्ट्रीट वेंडर्स जो हमारी अर्थव्यवस्था का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है, यह स्कीम उनके लिए एक बेहतरीन पहल है। इस स्कीम के थ्रू हम उनको उनके प्री कोविड लेवल के अर्निंग लेवल पे लेके आ पा रहे हैं। हम इस स्कीम से काफी शुरू से जुड़े हुए हैं, लाखों विक्रेताओं को हमने ऑनबोर्ड किया है और हमें यकीन है कि इस स्कीम में हम आगे भी काफी योगदान करते रहेंगे। प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना ने इस देश के लाखों स्ट्रीट वेंडर्स को लाभान्वित किया है। इस योजना के तहत स्ट्रीट वेंडर्स न सिर्फ अपने रोजमर्रा के खर्चों को पूरा करने के लिए लोन प्राप्त करते हैं बल्कि डिजिटल पेमेंट्स का फायदा उठाकर वो कैशबैक का भी लाभ उठाते हैं। PTM ने इस योजना में सरकार का सहयोग करते हुए स्ट्रीट वेंडर्स को PTM के इनोवेटिव प्लेटफॉर्म्स जैसे कि PTM QR कोड, PTM साउंड बॉक्स, PTM पॉइंट ऑफ सेल डिवाइसेस पर अपलोड किया है। धन्यवाद।
हाय दिस इज निविशा फ्रॉम एसएफ इंडेक्स सर्विसेज प्राइवेट लिमिटेड। एस मनी कैरियर के पहले यूपीआई प्रदाता है। राज्य के ग्रामीण क्षेत्र में भुगतान को सरल और डिजिटल बनाने के लिए एस मनी यूपीआई की शुरुआत की गई है। हमें ऐसे क्रांतिकारी योजना का हिस्सा बनाने का अवसर देने के लिए हम अपना आभार व्यक्त करना चाहते हैं। वेंडर्स की प्रॉब्लम को समझते हुए हम उनके लोकल लैंग्वेज में उचित प्रशिक्षण प्रदान करते हैं। थैंक यू। हमें बहुत गर्व है कि गवर्नमेंट की स्वनिधि स्कीम में एमस्वाइप को साथ देने का मौका मिला है। इस स्कीम में हमें 50 शहरों में छोटे व्यापारियों को डिजिटलाइज करने का मौका मिला है और इससे हमें लगता है कि जो 1,00,000 छोटे व्यापारी जो हमें दिए गए हैं उनको हम डिजिटलाइज करने में कामयाब होंगे। भारत की कंपनी में हम लोग लाखों दुकानदारों को डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन प्रोवाइड करते हैं और उनकी फाइनेंशियल नीड के लिए लोन्स प्रोवाइड करते हैं। ये जो पीएम स्वनिधि की जो स्कीम है वो इसी डायरेक्शन की और एक और सरकार का कदम है, जो देश के लाखों स्ट्रीट वेंडर्स और स्ट्रीट हॉकर्स जो है उनको काफ़ी फायदेमंद है उनके लिए और अपने डिजिटल इंडिया और कैशलेस इकोनॉमी के जो सपना है देश का उसकी तरफ एक और कदम बढ़ेगा। इसकी वजह से जो स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनकी लाइफ में काफ़ी बदलाव आता है इस तरीके की स्कीम से और इसके लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने काफ़ी स्कीम्स लॉन्च करी है। कोविड की वजह से इसका यूज़ काफ़ी बढ़ गया है, डिजिटल पेमेंट्स का एक्सेप्टेंस बढ़ गया है, कैश और कुल्ले और वो सब की ज़रूरत नहीं होती है स्ट्रीट वेंडर्स को और इस वजह से काफ़ी बदलाव आता है उनकी लाइफ में। हम एज अ कंपनी इस टाइप की स्कीम्स को काफ़ी बढ़ावा देते हैं। संपर्क रहित भुगतान, डिजिटल सशक्तिकरण, सच्चा विकास। Can we listen to a couple of acquirers? Can we ask PhonePe representative to give his thoughts? PhonePe. All the states are hearing right now. सारे राज्य और local bodies हैं. आप कोई specific बात कहना चाहते हैं PhonePe से? Would you like to speak? कुछ बोलना चाहेंगे? Any of the five acquirers? और Paytm से, Yesware से, BharatPe से, MSWIFT से कोई भी बोलना चाहे? Hello sir, this is Akshay from Paytm. Sir, we once again would like to thank you for this wonderful opportunity which has been given to us. हम जब अपने स्ट्रीट वेंडर्स से बात करते हैं तो वो खुद भी ये बताते हैं कि किस तरह से वो लाभान्वित हुए हैं इस तरह की मुहिम से, जहाँ पे बिना कोई दस्तावेज दिए वो उनको ऋण मिला उस समय जब वो बहुत मुश्किल में थे। तो इस तरह की पहल जिस तरह से की गई है सरकार के द्वारा वो मतलब सच में उनको अपलिफ्ट और इस मुश्किल वक्त में एक सहारा बनी है उनके लिए और मैं आशा करता हूं कि इसी तरह से आपके सपोर्ट के साथ हम उनको और डिजिटल ट्रांजैक्शंस के लिए आगे भी आगे बढ़ाते रहेंगे। सर थैंक यू, सर थैंक यू सो मच फॉर दिस अपॉर्चुनिटी। थैंक यू। और भी कोई डिजिटल पेमेंट एग्रीगेटर एजेंसी से बात करना चाहेंगे? यस, गुड इवनिंग एवरीवन। मैं BharatPe से मानस बोल रहा हूँ। सो हमने जब भी हम जब मर्चेंट्स को आपके जो स्ट्रीट वेंडर्स एंड लोकल हॉकर्स हैं जब भी हम उनको स्पेसिफिकली अप्रोच करते हैं तो हमें ये पता चलता है कि उनको ट्रेडिशनल चैनल से कोई फाइनेंशियल सपोर्ट अपना धंधा फिर से शुरू करने के लिए अपना धंधा बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा परेशानी आती है। तो इस स्कीम के तहत जो इन्हें कैशबैक इंसेंटिव दिया जा रहा है उनको बहुत ही सरल तरीके से लोन प्रोवाइड करी जा रही है, इससे इनको काफी बढ़त मिलेगी अपना धंधा फिर से शुरू करने में कोविड के जब लॉकडाउन हटेंगे इनको कोविड का जो इम्पैक्ट आया है। और इसमें BharatPe पूरे 100% कमिटमेंट के साथ इसमें जो जितने भी अर्बन लोकल बॉडीज हैं उनके साथ काम करेगी जिससे ज्यादा से ज्यादा स्ट्रीट वेंडर्स डिजिटली ऑन बोर्ड हो पाए, उनकी अच्छी क्रेडिट हिस्ट्री बने और उनका पैसों का लेन देन और भी आसान हो जाए और जो कैश लेस कैश इकोनॉमी का जो एक ऑब्जेक्टिव है उसकी तरफ और हम लोग एक नया कदम उठा पाए। थैंक यू।
एनी ऑफ द स्टेट्स या अर्बन लोकल बॉडीज कुछ बोलना चाहेंगे? एनी ऑफ द स्टेट्स और अर्बन लोकल बॉडीज? Sir, good evening, sir. Satnaran from Telangana. Yes, you have been doing wonders. Let me first thank you. Telangana is on the top. So let me thank you and congratulate you. Now you can go ahead. Thank you very much, sir. It's all with guidance and support and of course, like appreciation by our secretary, sir, and also JSR, sir. Thank you, sir. Our CSR also is after this program implementation, sir. So our from Telangana 24 ULBs are selected, sir, and they were given Bharat Pay 10 municipalities and MSWipe 4, sir, PhonePe 9, sir. We already contacted, sir. Now this Manas also we spoke, sir, Bharat Pay, and Swami Kumar from Paytm also we spoke, sir, and MSWipe 4 ULBs are given, but contact details are not shared, sir. Once it is given, we'll take up, sir, this IAC activities and translating into Telugu. That we will take up, sir. We already actually oriented these 24 municipalities. In the evening, we conducted teleconference and the both mission distribution coordinators and also the external local bodies of the districts that we have taken up, sir. We will implement and effectively, sir, in the first phase and second phase also, JSR time to time he actually guided us and oriented all the local bodies also in the January, February and July and August. Now the good time is given and these 24 ULBs will take up, sir. And either camp mode or directly to at the location site, we will take up this kind of digital onboarding also training campaign that we will do, sir. And thanks for the secretary, sir, and also JSR, because so far, sir, Telangana street vendors got the cashback facility for digital transactions 35 lakhs 3,000, sir. Which is very high amount that our street vendors are, sir. That's very good. So one third of what we have given is given to Telangana. So let me request some other state or either the state secretary or principal secretary or mission director or the one of the or commissioners of municipal corporations. Anybody would like to say anything? Good evening, sir. This is Anindita Mitra. I am Mission Director for NULM for UT Chandigarh, sir. I have just joined as Corporation Commissioner 2 weeks back, sir. We really hope to do a lot of good work on this front with our street vendors. We have already got in touch with our service provider, sir, which is Paytm in our case. And we'll be full-fledged going into camp mode, sir. We have already identified all the locations. The good part of it is that Chandigarh people are already quite aware of digital payments and quite familiar with the entire process. In fact, even before the intervention, more than 2,000 street vendors out of our around 11,000 vendors are already making use of this facility. I'm sure with the intervention of the aggregator, we'll be able to cover all our registered street vendors, sir. Thank you, Anita. Where has Kamal gone? Sir, he's gone back to the state government, sir. Now I am on deputation to UT for 3 years, sir. So all the very best. I think good work. We'll see you doing good work and try to saturate it. The idea is saturate every street vendor should be on the digital payment. Thank you. I assure you, sir. Yeah, last one. Anybody else would like to come in, please? There's a last one before we request Mighty to give offer the closing remarks. Anybody else? Sinaji, okay, closing remarks. No, if there is no other volunteer, I think everybody is gone in. So let's request, yes. I'd like to request Archana Jareja for our closing remarks now. Good evening, everyone. So it is a great honor to propose a vote of thanks on this special occasion. I thank Secretary Mahua, Secretary Mighty for launching this pilot scheme. I also thank AS Mighty, JS Mahua for sparing time to for this occasion. And I thank senior officers from states and ULBs
who are attending this launch and agree to help us in promoting this good cause. I thank, and most importantly, I thank the aggregators who have agreed to participate in this scheme. We are going to work as a team and make it a success, be assured of that. And I also thank NPCI for helping us and supporting this good initiative. And I thank the banks who are also attending this meeting, because without them we cannot work in digital payments. So thank you very much, everyone. This is a big step towards financial inclusion, and we are going to work, make it a success, that is for sure. Thank you so much. So good evening, sir. This yes. is Commissioner Thiruvannamani. Yes, bataiye. Sir, we hope that system will work good. But we are alerted for M5. So getting echo, sir. It's audible, sir. Yes, it is audible. Can you remove your mask so that your voice is more clear? Okay, sir. Yes, yeah, that will make it much clearer. Yes, go ahead. Sir, we have allotted for MSY, but the contact person is not mentioned here. Kanjiburam and Thiruvannamalai, sir. To whom can we contact, sir? We will be sharing the contact details by tomorrow morning. Okay, all the details will be there on our portal this evening only. And again, we will send you a mail. We'll send you a mail positively by tomorrow morning. You'll receive the contact details. It is for all the states and all the urban local bodies which have been selected under this 223 total urban local bodies. You'll get that. Thank you. Thank you, sir. So you are in Thiruvannamalai, the famous place, famous Shiva temple. But we don't know why we have Shiva temple of fire. The Paytm is all those things are very people. So you are in a very, very pious place, the temple of Shiva in the form of fire. Yes, sir. So you can also get some blessing for us to move in a very positive direction. Yes, sir. Thank you. So Ajay will take leave now. So thanks a lot for all your cooperation, and thanks to all the aggregators. And now the job starts. We'll start all the states, all the urban local bodies, everybody together to make a big difference in the next 3 months. Thank you. बहुत बढ़िया जर्नी है. लेट्स जस्ट डू दिस टुगेदर और इसके बाद पूरे पूरे देश को सैचुरेट करेंगे इससे. चलिए, थैंक यू. थैंक्स अ लॉट. थैंक यू.